ये कोल्ड ड्रिंक बहुत तो मस्त निकली, स्टिंग, कोक, रेड बुल, स्प्राइट, लेकिन बीपी सब लो हो गया है। छींकता हूँ तो लगता है फेफड़े बाहर आ जाएंगे और नाक तो पानी पानी हो गई। बहुत बीमार हूँ भाई, और ये सब मेरी गलती से हुआ है। इतनी ठंडी में सारी कोल्ड ड्रिंक बॉल पी गया और सर्दी जुकाम ने पकड़ लिया। अब 3-4 दिन ठीक होने में लगेंगे। मुझे माफ करना दोस्तों, कोई नई बॉल नहीं दिखा पाऊंगा। ये मैं क्या बोल रहा हूँ, मेरे सब्सक्राइबर मेरे वेट करते हैं यार, लेकिन पहले ये जुकाम ठीक करना पड़ेगा। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी किसी बॉल से निकालेंगे ना, क्योंकि मैं इंडिया का इकलौता। अरे चाकू क्यों नहीं चल रहा है यार? अच्छा, वीडियो लाइक नहीं किया आपने? फटाक से लाइक कर दो। ये है विक्स के स्टीम पॉड्स। बस एक बर्तन में खौलता हुआ पानी डालो, उस पानी में इन बॉल्स को डाल दो और फिर उस पानी से स्टीम लो, और ये आपके जुकाम को झट से मिटा देगी।